और शक्तिशाली लगता था। अपने घोंसले से खूब सारे दाने गिरा रहा था। पंखी ने सोचा, काश मुझे भी कुछ मिल जाता। वह धीरे धीरे उस पंछी के पास पहुंची और उसने कहा, भैया, क्या आप मुझे भी कुछ दाने दे सकते हैं? बड़ा पंछी हंसा और बोला, तुम जैसे छोटे पक्षी को और कमज़ोर पक्षी को दाने क्यों दूं? मुझे लगता है तुम खुद ही कुछ ढूंढ सकती हो। यह सुनकर पंखी को बहुत